सो बेस्ट पीसी बिल्ड अंडर 60,000 रुपीज। सो देखो यार, आप में से जिनका भी बजट 55,000 से लेके 60,000 तक है एंड उसमें आपको एक परफेक्ट पीसी बिल्ड करना है एंड आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि कौन से कंपोनेंट आपको कंसीडर करने चाहिए। सो मेरे भाई, इस वीडियो को आपने फुल वॉच करना है क्योंकि यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ अगर आपका बजट 55,000 से लेके 60,000 तक है एंड उसमें आपको एक परफेक्ट पीसी बिल्ड करना है तो आपने कौन कौन से कंपोनेंट परचेस करने चाहिए। अब देखो यार, 50 से 60,000 कोई छोटा अमाउंट नहीं है। अगर आप इस प्राइस रेंज में गलत कंपोनेंट्स चूज करते हैं तो आपका पैसा टोटल ही वेस्ट होने वाला है। तो आपने अच्छे से डिटेल में एनालिसिस करना है, रिसर्च करना है, तभी जाके पीसी बिल्ड करना है। अब काफी सारे लोगों का यहाँ पे डिमांड आ रहा था कि भाई मेरा बजट 55,000 है, मेरा बजट 60,000 है, तो कैसे हम अपने लिए एक परफेक्ट पीसी बिल्ड करें। सो डोंट वरी मेरे भाई, इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये जो डाउट है बिल्कुल ही क्लियर हो जाने वाला है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम लोग बात करते हैं प्रोसेसर की। तो यहाँ पे आप लोग यूज कर सकते हो लेटेस्ट AMD की तरफ से आने वाला प्रोसेसर, दैट इज AMD Ryzen 5 7600 एंड आपको पता होगा इसका 76X वाला वेरिएंट इससे पहले लॉन्च हुआ था, बट फाइनली नॉन X वाला वेरिएंट भी आ चुका है। इस प्राइस रेंज का वन ऑफ द बेस्ट प्रोसेसर बन जाता है। इसमें आपको 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स मिल जाते हैं, 38 MB का लार्ज टोटल कैश मेमोरी मिल जाएगा, बेस 3.8 GHz अप टू 5.1 GHz। तो यहाँ पे जो CPU क्लॉक स्पीड है दैट इज वेरी गुड। अब देखो यार, यहाँ पे जो ये प्रोसेसर है यहाँ पे AM5 सॉकेट को सपोर्ट करने वाला है एंड ये DDR5 मेमोरी को सपोर्ट करता है, DDR4 को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करता है। तो आपको AMD की तरफ से आने वाले नए जनरेशन के मदरबोर्ड को यूज करना है। AM4 वाले किसी भी मदरबोर्ड में ये सपोर्ट नहीं करेगा, तो इस चीज का आप लोग ध्यान रखना। DDR5 मेमोरी 5200 MHz का सपोर्ट करता है, PCIe Gen 5.0। आफ्टर दैट इसमें आपको AMD की तरफ से Radeon I GPU भी मिल जाता है। तो प्रीवियस जनरेशन में इस तरीके के जितने भी प्रोसेसर आते थे उसमें किसी भी तरह का आपको इंटीग्रेटेड GPU नहीं मिलता था, बट यहाँ पे फाइनली आपको एक I GPU मिल जाता है। तो ये चीज मेरे को काफी अच्छा लगा क्योंकि यार बहुत सारे लोगों का ये रहता है ना कि बाद में मुझे ग्राफिक कार्ड परचेज करना है, तो क्योंकि लोगों के पास ऑप्शन नहीं होता था इसलिए वो I GPU के साथ जाते थे, मतलब एक APU बिल्ड बनाते थे। अब ऐसा तो नहीं है कि जितने भी Ryzen के जो APU आते हैं जो कि G सीरीज के आते हैं जिसमें लास्ट में G लगता है, उस जैसा यहाँ पे इंटीग्रेटेड GPU नहीं मिलेगा, बट हाँ इतना तो अच्छा मिल जाता है कि मतलब थोड़ा बहुत आप गेमिंग वगैरह भी कर पाओगे। जैसे कि GTA 5 जैसे गेम्स को आप लोग 50+ FPS में आराम से विदाउट ग्राफिक कार्ड इसमें चला सकते हो। बट ये मत सोचना कि इसमें बहुत हैवी गेमिंग कर लेंगे, विदाउट ग्राफिक कार्ड इसमें बिल्कुल भी गेमिंग नहीं होने वाला है। 5 नैनोमीटर फैब्रिकेशन नोड पर ये बना हुआ है। इसका जो रेगुलर प्राइस है दैट इज अराउंड 22,000 रुपीज। थोड़ा सा महंगा है बट क्योंकि अभी ये रिलीज हुआ है इसलिए इसका प्राइस इतना है एंड मेरे हिसाब से यार ठीक ही प्राइस है क्योंकि इस प्राइस रेंज में इसके टक्कर का कोई भी प्रोसेसर नहीं आता है। हो सकता है तो 1-2 महीने में इसका प्राइस और थोड़ा सा कम हो जाए, बट पॉसिबिलिटी बहुत कम है। डील वगैरह में ये आपको 20 से 21,000 रुपए में मिल जाएगा, बट इसका रेगुलर प्राइस 22,000 के आसपास रहता है। सो काफी ऐसा प्रोसेसर है, डेफिनेटली गो फॉर इट। सारे कंपोनेंट्स के बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप लोग चेकआउट कर लेना। नाउ बात करते हैं नेक्स्ट प्रोसेसर की, दैट इज इंटेल कोर i5 12400F। इसमें भी आपको 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स मिल जाते हैं, 18 MB का इंटेल स्मार्ट कैशे मिल जाएगा। इसका जो बेस क्लॉक स्पीड है दैट इज 2.5 GHz अप टू 4.4 GHz। यहाँ पे ये जो प्रोसेसर है दैट इज LGA 1700 सॉकेट को सपोर्ट करता है। अब देखो इस प्रोसेसर में आपको एक एडवांटेज मिल जाएगा, यहाँ पे ये DDR4 एंड DDR5 दोनों मेमोरी को सपोर्ट करता है। तो आप यहाँ पे DDR4 रैम भी लगा सकते हो एंड DDR5 रैम भी लगा सकते हो, बट वो डिपेंड करता है कि आपका मदरबोर्ड कौन सा है। आफ्टर दैट यहाँ पे आपको PCIe Gen 5.0 एंड 4.0 दोनों का सपोर्ट मिल जाता है, बट यहाँ पे आपको किसी भी तरह का I GPU नहीं मिलता है। तो विदाउट ग्राफिक कार्ड आप डिस्प्ले नहीं ले सकते हो, मतलब आपका PC ऑन भी नहीं होगा अगर आप ग्राफिक कार्ड नहीं लगाते हो। अभी गेमिंग वगैरह में जो भी चीज करते हो बिल्कुल ही परफेक्ट प्रोसेसर रहने वाला है, किसी भी चीज में आपको कोई भी दिक्कत नहीं देने वाला है। इसका जो रेगुलर प्राइस है दैट इज अराउंड 14,700 रुपीज। अगर इसका कंपेरिजन थोड़ा सा Ryzen 5 7600 से किया जाए तो यहाँ पे Ryzen 5 7600 इंटेल i5 12400F से लगभग 10% फास्टर है। सिर्फ 10% फास्ट होने का जो आपको कीमत देना पड़ेगा वो रहेगा 7,300 एक्स्ट्रा, मतलब आपको 7,000 लगाने पड़ेंगे तब जाके आपको Ryzen 5 7600 मिल पाएगा। अब यहाँ पे कोई भी वर्थ इट तो नहीं है कि आप 10% परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पे 7,000 रुपए वेस्ट करो अपना, बट Ryzen 7600 में काफी ज्यादा आपको एडवांटेज मिल जाएगा। सबसे पहला कि वो प्रोसेसर यहाँ पे आप उसे अनलॉक कर सकते हैं, मतलब ओवरक्लॉकिंग भी सपोर्ट करता है। आफ्टर दैट आपको पता होगा कि जो AM5 सॉकेट है वो 5 सालों तक चलने वाला है, तो सॉकेट बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा, तो आप अपने प्रोसेसर को बिल्कुल ही फ्यूचर में अपग्रेड कर सकते हो, जो कि Ryzen को एक काफी अच्छा फ्यूचर प्रूफ बिल्ड बना देता है। बाकी लास्ट में मैं अपना ओपिनियन भी शेयर करूंगा, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज मदरबोर्ड। एंड यार देखो यहाँ पे एक चीज है कि AM5 सॉकेट का जितने भी मदरबोर्ड आते हैं वो काफी एक्सपेंसिव है, उनका प्राइस बिल्कुल भी कम होने का नाम नहीं ले रहा है। तो अभी के टाइम पे एक्सपेंसिव तो है, तो इसमें ही सबसे ज्यादा पैसा चले जाता
है एंड हो सकता है 2-3 महीनों के बाद इनके मदरबोर्ड के प्राइस कम हो जाए, बट पॉसिबिलिटी काफी कम है। तो यहाँ पे आप लोग पेयर कर सकते हो ASRock का B650M रिपटाइड, जो कि काफी अच्छा ASRock की तरफ से आने वाला पावरफुल VRAM के साथ आने वाला मदरबोर्ड हो जाता है। इसमें आपको 4 रैम स्लॉट मिल जाएंगे, वो भी DDR5 वाले। 62 मेगाहर्ट्ज वाले मेमोरी को आप सपोर्ट कर सकते हो। आफ्टर दैट इसमें आप लोग ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। यहाँ पे एक आपको जनरेशन 5 वाला M.2 सॉकेट मिल जाता है, मतलब आप लोग Gen 5 वाला बहुत ज्यादा फास्ट SSD भी लगा सकते हो, बट वो थोड़ा सा महंगा है। प्लस यहाँ पे एक और M.2 स्लॉट मिल जाएगा जो कि जनरेशन 4 को सपोर्ट करता है, तो ये तो बहुत अच्छा है। मतलब यहाँ पे आपको 2 M.2 स्लॉट मिल जाएंगे, 2 M.2 सॉकेट मिल जाते हैं। इसमें ARGB हेडर भी दिया गया है, मतलब एड्रेसेबल LED हेडर्स। नेहमिक ऑडियो का सपोर्ट है अलोंग विथ ऑल नेसेसरी पोर्ट्स एंड इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 17,800 रुपीज। अब आई नो कि ये काफी ज्यादा महंगा है, बट क्योंकि इस प्राइस रेंज में इतना अच्छा मदरबोर्ड मिलना भी पॉसिबल नहीं है, वो भी AM5 सॉकेट के लिए, तो बहुत अच्छा है। डेफिनेटली आप इसे परचेस कर सकते हो। नेक्स्ट मदरबोर्ड, अगर आप लोग इंटेल का 12400F यूज कर रहे हो तो यहाँ पे आप ASRock का ही B650M मदरबोर्ड को यूज कर सकते हो, दैट इज Phantom Gaming 4 एंड बहुत सारे वीडियो में मैंने इसको सजेस्ट किया है क्योंकि ये बहुत अच्छे फीचर के साथ आ जाता है। इसमें आपको 4 रैम स्लॉट मिल जाते हैं DDR4 वाले 53-3300 मेगाहर्ट्ज के एंड आफ्टर दैट इसे आप ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। मैक्सिमम यहाँ पे आप लोग 128 GB का रैम लगा सकते हो एंड इसमें भी आपको 2 M.2 सॉकेट मिल जाते हैं, लेकिन जनरेशन 4 वाले। यहाँ पे भी आप लोग 2 NVMe SSD को यूज कर सकते हो, मतलब सेम चीजें हैं। यहाँ पे नेहमिक ऑडियो का भी सपोर्ट मिल जाता है एंड सभी नेसेसरी पोर्ट्स भी दिए गए हैं एंड इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 10,000 रुपीज। अब देखो, अगर आपको एड्रेसेबल LED हेडर चाहिए तो यहाँ पे ये इसमें नहीं मिलता है। उस केस में आपको इसका एक और वेरिएंट मिलता है, दैट इज ASRock B650 Pro RS। उसमें ये सारी चीजें मिल जाती हैं, LED हेडर वगैरह सभी कुछ मिल जाता है, बट वो 1-2 हजार इससे महंगा है। तो अगर आपको एड्रेसेबल LED हेडर की जरूरत है तो आप डेफिनेटली उसे भी परचेस कर सकते हो। उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। बाकी आपको उन सारी चीजों से कोई मतलब नहीं है तो ये वन ऑफ दी बेस्ट मदरबोर्ड है इस प्राइस रेंज का, क्योंकि यार 2 यहाँ पे M.2 सॉकेट के साथ कोई भी मदरबोर्ड इस प्राइस रेंज में तो नहीं मिलता है, तो डेफिनेटली इसे परचेस कर सकते हो। काफी अच्छा मदरबोर्ड है। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट, दैट इज रैम। अब देखो यार, Ryzen 5 7600 यूज कर रहे हो, वहाँ पे आपको DDR5 वाला रैम लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप लगा सकते हो ADATA की तरफ से XPG Lancer, जो की एक RGB रैम है, 16 GB कैपेसिटी, 5200 मेगाहर्ट्ज का क्लॉक स्पीड। और यार DDR5 वाले रैम थोड़े से अभी महंगे हैं, बट धीरे धीरे कम हो जाएंगे, तो इसी को आप परचेस कर सकते हो। इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 6000 एंड अभी के लिए आप लोग सिंगल स्टिक यूज करो, बस 16 GB, बाद में आप इसमें 32 GB एड कर लेना। एंड अगर आपको डुअल चैनल रैम यूज करना है तो यहाँ पे एक अदर ऑप्शन मिल जाता है, दैट इज क्रूशियल रैम, 8 GB का DDR5 रैम, 4800 मेगाहर्ट्ज का। अब यहाँ पे आप लोग डबल रैम यूज कर सकते हो, सेम प्राइस रेंज में 8 GB की 2 रैम। इसका जो सिंगल रैम का प्राइस है दैट इज अराउंड 3330 रुपीज। अगर आप डबल यूज करते हो तो यहाँ पे 6600 रुपीज के आसपास पड़ता है। एंड डुअल चैनल का बेनिफिट गेमिंग में बहुत ज्यादा होता है, तो अगर आपको RGB वगैरह से कोई मतलब नहीं है तो मैं कंसीडर करता हूँ कि आपको इसी रैम के साथ जाना चाहिए। अब ये तो हो गया Ryzen वाले बिल्ड के लिए रैम, लेकिन अगर आप लोग i5 12400F यूज कर रहे हो तो उस केस में आपको DDR4 रैम लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप यूज कर सकते हो टीम ग्रुप का Vulkan Z, 8 GB DDR4, 3200 मेगाहर्ट्ज का क्लॉक स्पीड। यहाँ पे आप लोग डुअल चैनल रैम यूज करो, मतलब 8 GB की 2 रैम, टोटल 16 GB, क्योंकि 8 GB से इस टाइम पे तो कोई भी वर्क नहीं होने वाला है, तो एटलीस्ट आपको 16 GB रैम तो लगाना ही चाहिए। इस रैम का जो सिंगल स्टिक का जो प्राइस है दैट इज अराउंड 2000 रुपीज। अगर आप डबल रैम यूज कर रहे हो तो यहाँ पे जो आपका टोटल प्राइस होगा दैट इज अराउंड 4000 रुपीज। नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज स्टोरेज। अब यहाँ पे बहुत ज्यादा देखो टाइम चेंज हो चुका है, तो हार्ड ड्राइव वगैरह तो भूल ही जाओ। प्राइमरी स्टोरेज में आपको हमेशा NVMe यूज करना है। अगर आपका बजट इस प्राइस रेंज के आसपास आता है तो हर हमेशा आपको NVMe यूज करना है प्राइमरी स्टोरेज में। तो यहाँ पे आप लोग यूज कर सकते हो वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से ब्लू SN570, जो की NVMe M.2 फास्ट SSD है, जनरेशन 3 वाला। यहाँ पे आपको 500 GB कैपेसिटी मिल जाएगा। यहाँ पे जो रीड स्पीड आपको मिलता है दैट इज 35 MB पर सेकेंड, तो काफी अच्छा रीड एंड राइट स्पीड भी मिल जाता है। आफ्टर दैट इसमें आपको 1 मंथ का फ्री Adobe क्रिएटिव क्लाउड सब्सक्रिप्शन भी मिल जाता है, अलॉन्ग विथ 5 ईयर वारंटी एंड इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 2880 रुपीज। सेकेंड ऑप्शन आपके पास जो बचता है दैट इज Kingston NV2। अब ये Gen 4 वाला SSD है, बहुत अच्छा है, इसका राइट स्पीड काफी बढ़िया है। इसमें भी आपको सेम कैपेसिटी मिल जाएगा दैट इज 500 GB। इसका भी रीड स्पीड तो सेम है बट राइट स्पीड उससे ज्यादा अच्छा है एंड प्राइस भी बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 2900 रुपीज। मेरे हिसाब से आपको Kingston NV2 के लिए जाना चाहिए, बिकॉज ये जनरेशन 4 को भी सपोर्ट करता है एंड इसका राइट स्पीड भी काफी अच्छा है। नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज ग्राफिक कार्ड। अब आपको पता होगा यार, एक पीसी के लिए ग्राफिक कार्ड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो देखो यार, यहाँ पे आप लोग गलती बिल्कुल भी मत करना। SSD रैम वगैरह में आप कॉस्ट कटिंग कर सकते हो, बट ग्राफिक कार्ड आपने बहुत अच्छा परचेस करना है। तो देखो Ryzen 5 7600 के साथ ग्राफिक कार्ड लगाना तो पॉसिबल नहीं है अंडर 60,000 के बजट में, लेकिन
लेकिन अगर आप लोग इंटेल i5 12400F यूज कर रहे हो तो उस केस में आप लोग यहाँ पे GTX 1660 सुपर लगा सकते हो, जो कि पायलट वेरिएंट की तरफ से आता है, जो कि अभी नया है मार्केट में, लेकिन बहुत अच्छा है, इनका रिस्पॉन्स काफी अच्छा है। अब GTX 1660 सुपर में आपको 6GB का GDDR6 वाला VRAM मिल जाएगा एंड 192 बिट का ये कार्ड रहने वाला है। सभी तरह के मॉडर्न गेम, 4K एडिटिंग, आप जो भी करना चाहते हो, स्ट्रीमिंग भी करना चाहते हो, वो भी इसमें पॉसिबल है। AAA टाइटल के हाई ग्राफिक के गेम, सभी तरह के गेम आप इसमें 1080p सेटिंग में बहुत ही अच्छे FPS के साथ खेल सकते हो। एंड इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 19,900 रुपीज। एंड इसके अलावा आपके पास सेकेंडरी ऑप्शन भी बचता है, जो कि मैं बहुत सारे वीडियो में कवर करता हूँ, दैट इज यूज मार्केट। अब देखो यहाँ पे अगर आप यूज मार्केट में खरीदने जाओगे तो यहाँ पे आपको इन्नो 3D की तरफ से RTX 3060 Ti मिल जाएगा, जो कि 8GB GDDR6 VRAM के साथ आता है। 256 बिट का ये ग्राफिक कार्ड रहने वाला है। एंड यार आपको पता होगा ये जो ग्राफिक कार्ड है ये वन ऑफ द बेस्ट ग्राफिक कार्ड है अपने बजट का, बट नया थोड़ा सा महंगा है। तो अगर आप लोग इसको यूज मार्केट में परचेज करने जाओगे तो ये आपको 20,000 से लेके 22,000 में मिल जाता है। आप इसे OLX या फिर यूज PC मार्केट में खरीद सकते हो। उसके अलावा मैं कुछ वेबसाइट का यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा, बट यहाँ पे देखो मैं ये नहीं कहता कि 100% वो सही है, आपको अपने रिस्क पर परचेज करना है। नेक्स्ट ग्राफिक कार्ड दैट इज MSI AMD Radeon RX 6600। अब ये भी यूज मार्केट में आपको मिल जाता है। इसमें भी आपको 8GB का GDDR6 VRAM मिल जाता है। ये भी काफी अच्छा है। इसमें भी आप गेमिंग, कोडिंग जो भी करना चाहो सारी चीजें बहुत ही स्मूथली कर पाओगे। मेरे हिसाब से अगर आप लोग यूज ग्राफिक का परचेज करते हो तो इस टाइम पे आपका जो यहाँ पे परफॉर्मेंस रहता है वो बहुत अच्छा हो जाता है, क्योंकि अभी बहुत सारे स्टॉक पड़े हुए हैं ग्राफिक कार्ड के। नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज पावर सप्लाई। अब देखो यार इस PC बिल्ड के लिए 650 वाट इनफ रहने वाला है। वैसे तो 550 वाट भी इनफ है, बट फ्यूचर प्रूफ होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ PC बिल्ड करना चाहते हो तो यहाँ पे आप दीपकुल का PF 650 वाट का पावर सप्लाई लगा सकते हो, जो कि आपको 3,990 रुपीज में मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका बजट थोड़ा सा टाइट है तो यहाँ पे आप दीपकुल का PF 550 वाट का भी पावर सप्लाई लगा सकते हो। अब इसके साथ आप RTX 3060 भी पेयर कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कैसा PC बिल्ड करना है, आपको फ्यूचर में किन किन चीजों को अपग्रेड करना है, उसके हिसाब से आप पावर सप्लाई लगा सकते हो। बाकी इस PC बिल्ड के लिए 550 वाट भी इनफ है। इसका जो प्राइस रहने वाला है दैट इज अराउंड 3,000 रुपीज। नेक्स्ट एंड लास्ट कंपोनेंट दैट इज केस। अब देखो यार कैबिनेट में बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करने की तो जरूरत नहीं है। अब कैबिनेट आप अपने पसंद का लगभग 3,000 के आसपास परचेज कर सकते हो। मैं रिकमेंड करता हूँ कि यहाँ पे एक काफी अच्छा कैबिनेट आपको मिल जाता है, दैट इज MSI MacForge 100M, जो कि आपको मतलब काफी अच्छा 3,800 रुपीज में मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छा कैबिनेट है, क्योंकि काफी अच्छा है। इसका बिल्ड क्वालिटी वगैरह भी बहुत अच्छा है एंड MSI जैसे रिलायबल ब्रांड की तरफ से आ जाता है। मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर भी काफी अच्छा है, इसका यूनिक लुक के साथ आता है। अब देखो कुछ लोगों को इसका डिजाइन पसंद भी आ सकता है एंड कुछ लोगों को बोरिंग भी लग सकता है। इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 3,800 रुपीज। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ अच्छे अच्छे कैबिनेट का लिंक डाल रखा है, तो वहाँ पे जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो। सो गाइस दीज आर ऑल दी बेस्ट कंपोनेंट। अगर आपका बजट 55,000 से लेके 60,000 तक था एंड आपको उसमें एक परफेक्ट PC बिल्ड करना था, तो आप इन्हीं सारे कंपोनेंट्स को फॉलो कर सकते हो एंड बिल्ड कर सकते हो अपने लिए एक परफेक्ट PC। अब चाहे आपको एडिटिंग करना है, स्ट्रीमिंग करना है, गेमिंग करना है, आपको फ्यूचर प्रूफ PC चाहिए, जो चीज भी आपको करना है, ये वीडियो में आपका सारा चीज ये क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं इस PC बिल्ड की टोटल कॉस्ट की। तो अगर आप लोग Ryzen 5 7600 को यूज कर रहे हो विदाउट ग्राफिक कार्ड, तो आपका जो यहाँ पे प्राइस होगा दैट इज अराउंड 60,000 रुपीज। अब देखो ये फ्यूचर प्रूफ तो हो जाता है, बट यहाँ पे आपको गेमिंग परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं मिलेगा विदाउट ग्राफिक कार्ड। फ्यूचर में ग्राफिक कार्ड लगाना पड़ेगा, तभी जाके आप अच्छा परफॉर्मेंस निकाल सकते हो। आपके पास दूसरा ऑप्शन बचता है दैट इज i5 12400F प्लस GTX 1660 सुपर। अब इसका जो टोटल प्राइस होगा दैट इज अराउंड 60,000 रुपीज। क्योंकि इस प्रोसेसर के साथ आपको एक एयर कूलर का भी जरूरत पड़ेगा, तो लगभग 1,000 से लेके 2,000 के बीच का आप एयर कूलर इसमें लगा सकते हो। क्योंकि यार अभी जो है गर्मी का टाइम है, तो भाई बहुत ज्यादा गर्म आपका होने वाला है अगर आप लोग स्टॉक कूलर के साथ इसे चलाते हो। तो डेफिनेटली इसमें आप लोग एक एयर कूलर पेयर करना, तो आपका जो टोटल प्राइस होगा दैट इज अराउंड 60,000 रुपीज। अब देखो आपको कॉस्ट कटिंग कैसे करना है, 55,000 का इसी PC बिल्ड को कैसे बनाना है। सबसे पहले आपको एक NVMe SSD की जगह SATA SSD यूज करना है, जो कि आपको 1200 के आसपास मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको 650 वाट पावर सप्लाई की जगह 550 वाट का पावर सप्लाई यूज करना है। यहाँ पे आपको एक चीपेस्ट कैबिनेट यूज करना है, जो कि 2,800 के आसपास आता हो। आपको भटकने का जरूरत नहीं है, मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, वहाँ पे जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो। देखो आपको प्रोसेसर, मदरबोर्ड एंड ग्राफिक कार्ड में कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। आपको रैम, SSD, कैबिनेट, पावर सप्लाई इन्हीं सारे चीजों में कॉस्ट कटिंग करना है। हो सके तो पावर सप्लाई में कॉस्ट कटिंग मत करना, क्योंकि वही चीज आपको फ्यूचर प्रूफ बनाता है। इसी के साथ आपका जो PC बिल्ड का कॉस्टिंग हुआ दैट इज अराउंड 55,000 से लेके 56,000 रुपीज। सो हाँ यार इन्हीं सारे कंपोनेंट्स को फॉलो करके आप अपने लिए एक परफेक्ट गेमिंग PC बिल्ड कर सकते हो, अगर आपका बजट 55,000 से लेके 60,000 तक है।
सो हाँ यार, आज की इस वीडियो में इतना ही। ये पीसी बिल्ड आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताओ। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हो ये चीज भी आप कमेंट बॉक्स में बताना। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।